आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ, जब आप स्क्रीन पर टच करते हो तो टिक टिक की आवाज़ आता है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करें आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। तो आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको सेटिंग को ओपन कर लेना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद इस प्रकार का पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे। नीचे की तरफ आने पर यहाँ पर एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, साउंड एंड वाइब्रेशन। उस पर क्लिक करेंगे। उस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों फिर से हम नीचे की तरफ आएंगे। नीचे की तरफ आने पर यहाँ पर एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, टच साउंड, जो कि मेरा ऑन है। इसको ऑफ कर देना है। दोस्तों, जब आप ऑफ कर दोगे तो आपको स्क्रीन पर जो टिक टिक की आवाज़ आती थी वो अब आना बंद हो जाएगा। तो दोस्तों, आई होप, मैं आशा करता हूँ कि आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया होगा। अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर और वीडियो को लाइक कर ही जाना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।